उज्बेकिस्तान में भारतीय कफ सिरप से 18 बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है। अब इस मामले में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कड़ा एक्शन लिया है। दवा कंपनी की सभी दवाओं के निर्माण पर रोक लगा दी गई है। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने उज्बेकिस्तान में बच्चों की मौत मामले को लेकर शुक्रवार को प्रतिक्रिया दी। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, स्वास्थ्य विभाग की टीम ने खांसी की दवाई डॉकवन मैक्स में अशुद्धि की रिपोर्ट के मद्देनजर मैरियन बायोटेक की सभी दवाओं के उत्पादन को 29 दिसंबर रात से रोक लगा दी है। इस मामले में आगे की जाँच जारी है। बता दें कि उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की कथित मौत के लिए भारतीय कफ सिरप को जिम्मेदार ठहराया गया है, जिसके बाद खांसी की दवा बनाने वाली नोएडा की कंपनी मैरियन बायोटेक सवालों के घेरे में है। वहीं उज्बेकिस्तान के दावे के बाद भारत सरकार भी अलर्ट हो गई है। केंद्र की सरकार ने उज्बेकिस्तान में बच्चों की मौत को इंडियन कफ सिरप से जोड़ने के बाद हताहत होने वाले बच्चों को लेकर रिपोर्ट मांगी है।